सबसे पहले 1 कप भुना हुआ मूंगफली लेंगे, उसमें 1 गिलास लगभग 250 ml दूध मिलाएंगे। एक जार में तेल या घी लगाकर साइड रखेंगे। अपने मिक्सचर को मिक्सी में अच्छे से पीसेंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो उसमें थोड़ा दूध और ऐड करेंगे, लगभग 1 गिलास और अच्छे से मिलाएंगे। अब इसे एक पैन में डाल के मीडियम आंच पे इसे पकाएंगे। जब हम देखेंगे कि ये थिक हो रहा है तो उसमें चीनी और कार्डेमम पाउडर यानी इलायची पाउडर मिलाएंगे और उसे अच्छे से पकाएंगे जब तक ये गाढ़ा होकर के चारों साइड से अलग ना हो जाए। अब उसे हम जो तेल लगा हुआ पैन है उसमें अच्छे से रख के उसके ऊपर पीनट डालकर इसको कट करके सर्व करेंगे। पीनट मिल्क केक तैयार है।